भाई बड़ा उबाल है तक जो मैं के दूसरा डी माना किलो खलन दो ऊपर बोला का खड़े बोल भेड़े सन बैठे चलो दोइए बिना हां कोई को टोकरा ढाकरा के नहीं अभी वो वाला करा गंजा है हद घंटा है कटा छोड़ दे इतनी जाइडो वाले ये देसी करली दी खार कपटी हुई है कहानी पट्टा दो कान डॉक्टर वधिए कहानी मजाक कर ये आपा दे तो ठामी कर बे हां इतना को काय बे है पॉइंट वाला ऊपर खड़ा है आने भी हां आने भी ऐसे देख थोड़ा मैं ध्यान देना हैं पैसे नहीं ना मधे आपरे को गाड़ी वो तेरे को पाए नहीं ना हाजरे अच्छा अच्छा वो मैं देना नहीं मैं बूटा चौधरी रामन देवी जाबई गाले तब भी है हां यार कुका रखेगा शेर वो ही डॉक्टर दे उत्तरी बस हूँ बस मोबाइल नहीं किसी में चुवारी खड़े पर गड्ढा हाल कर दिखड़े वो बेचना आपने मोबाइल अच्छा मोबाइल नहीं पड़ीला पिया मेरा बेने थोड़ा दूर जरे खड़ा घा है तो हमने ईद रमती चंगी थी मेरा
राड़ी थी तो ਅਸੀਂ आखिरी बोली कर रहे तो बंद करो एड़ी की करनी है नो की बात है हाँ मैं देखो गया कि जड़ी वाली नहीं चलती खाला एक ले जा ₹2 किलो देना है थक बा आ गए डॉक्टर मैं जा पड़े दू है जैसे कालो मैं वेच बस छोड़ो ना छोड़ना तो छोड़ा मुझे उठा पड़ा ओ घनमान बाला दी भाई वादे एकदम इतना कुको एक बार कौन मरे ने उन्हें क्या करे ना एक को तो इसको प्रे मेरे नहीं क्या एक जो मैं क्या दूसरे दीवाना जब तू है दूसरा दी ठीक है मारे को भेज दंडी है खड़े हां फिर तो हुन तक कहन फिर दे हुने तक भेण हजार पाए तो मैं वेचे चल हां ये हुन छोड़ने पर ले ना छोड़ ना देगा ना तो इस बार के बाद मत ही वैसा इब्राहिम ढाकरा टोकरे हाले गटवे ना पा ढाकरा का नहीं ना कुकड़िया खड़ा ले तेरा हां ना मत परेशानी को ओदा भाई ओ हां कोई अल्लाह दा बंदा ए कुको कौन बंदा बस सारे तई में खड़ा हुआ नहीं लगता नहीं खड़ा चाहो